भूमि शक्ति मारे थे आप अपने खेत में? हाँ। कैसा रहा रिजल्ट? मतलब उसका हरा है। हरा है। हरा है और पौधा अच्छा है। पौधा क्या है? पौधा उसका अच्छा है। अच्छा है। मोटा भी हुआ है पौधा? हाँ, मोटा भी हुआ है। अभी तक कितना दिन पहले मारे थे? मारे थे 20 दिन पहले। 20 दिन पहले। और अभी तक करिया है? हाँ। ठीक है। आप प्रोडक्ट से संतुष्ट है ना? हाँ हाँ। अच्छा, फिर ले जा रहे हैं? हाँ। चलिए ठीक है।